के लिए आएंगे कुछ बनावे आ रही हम कुछ नहीं है मवी से चटनिया का कोशिश बना दे ना बता लिया ते में गाना न लगाइबे। हाँ दोस्तों, मेरे चैनल में आपको स्वागत है। देख सकते हैं यहाँ मोमो बन रहा है। मेरी मम्मी ने मोमो बनाया, छान रही है अभी। देखिए दोस्तों, खाना है तो जल्दी जल्दी कमेंट करिए और आइए खाइए स्वादिष्ट मोमो।